हाय फ्रेंड, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज हमारा पार्सल आया है फ्रेंड, तो मैं आपको दिखा देता हूँ वो पार्सल। हमारा ट्राइपॉड का पार्सल आया है तो मैं आपको दिखा देता हूँ। चलिए दोस्तों, अपने वीडियो को स्क्रीन पर चलते हैं। चलिए हम आपको दिखा देते हैं हमारा ट्राइपॉड दोस्तों। तो मैं इसका प्राइस आपको दिखा देता हूँ। आप देख ही सकते हैं इसका प्राइस 314 रुपये है। तो मैं फ्रेंड्स आपको खुल के इसको दिखा देता हूँ। अभी आपको इसके अंदर एक बॉक्स और मिलेगा देखने को, तो मैं आपको जो कि खोल के दिखा देता हूँ आपको। तो देखिए इसके अंदर एक भी और डिब्बा है, जैसे कि आप देख रहे हैं। देखिए यहाँ पर इसका जो भी मीटर वो साइज सब यहाँ पर दिख रहा है आपको। देख ही सकते हैं आप इसका ट्राइपॉड। तो आपको मैं ट्राइपॉड खोल कर दिखा देता हूँ। जैसे कि आप देख रहे हैं ट्राइपॉड हमारा, जो आपको ये ढक्कन दिख रहा है, इसमें आप अपने फ़ोन को लगाते हैं। तो आप उसको अपना फ़ोन लगाते हैं दोस्तों। तो आपको मैं फ़ोन लगा के दिखा देता हूँ कि कैसे लगाया था। देख सकते हैं आप कैसे लगाया दोस्तों। यहाँ पर हमारा लग गया। देखिए आप फ्रेंड, आप ऐसा लगा लेना आप भी। तब मैं ट्राइपॉड के बारे में कुछ आपको बता देता हूँ। जैसा कि आप ट्राइपॉड देख रहे हैं फ्रेंड्स, आपको कुछ नहीं करना होगा। इसको मैं खोल के बता देता हूँ कैसे कैसे आपको करना होगा। तो आपको दिख रहा है, जो आपको ये भी दिख रहा है, इसको खोलना पड़ेगा, जिससे आपका ट्राइपॉड थोड़ा बड़ा हो जाएगा। तो देखिए हमको खोल कर दिखा देते इसका साइज कितना बड़ा है कितना नहीं। ऐसा आपको खोल लेना होगा जैसे जैसे हम खोल रहे हैं फ्रेंड्स। आपको मैं खोल के दिखा देता हूँ। जितना भी आप बड़ा करना चाहिए, जितना आपका शूट करना चाहते हैं, जैसे डांस वीडियो कुछ भी आपको शूट करना तो आपको बड़ा कर लीजिएगा अपने ऐसे। तो मैं आपको बड़ा करके दिखा देता हूँ आपको। तो यहाँ पर हमारा फुल बड़ा हो गया है, आपको मैं दिखा देता हूँ। देखिए आप, इतना साइज है हमारा, आप देख ही सकते हैं कितना साइज है। मैं आपको यहाँ पर आपको जो आपको ढक्कन मिला था, आपको यहाँ पर कसना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पर कस दे रहा हूँ। तो इसको हम कस देते हैं। हमारा कस उठा है। आपको मैं फ़ोन लगा कर फिर से दिखा देता हूँ। आपको कुछ नहीं करना, उसको ऊपर कर देना। करने के बाद आपको यहाँ पर लगा देना होगा। तो यहाँ पर हमारा लग गया जी। आपको जो दिख रहा है वो गोल वाला आपको नॉर्मल कर लेना होगा, जिससे आपको इधर उधर घूमे। फिर आपको जो पकड़े हैं उसको आपको थोड़ा नॉर्मल कर लेना होगा, जिससे आपका इधर उधर मुड़े। जैसा कि आपने देखा वीडियो में इधर उधर घूम रहा है। जब मैं इसका लेवल बता देता हूँ आपको, जैसा कि आप इसको लेवल को बराबर कर रहे हैं तो आपको बराबर हो गया। जैसा कि आपका साइज एकदम बराबर हो गया। फ्रेंड्स, आपको अगर ट्राइपॉड अच्छा लगे तो आप जाके परचेज कर लीजिएगा। मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वहाँ से जाके आप परचेज कर लीजिएगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो चैनल सब्सक्राइब और बेल वाले आइकन को ऑल पर सेट करें, जिससे हमारी हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे दोस्तों।